जी, अस्सलाम वालेकुम जी तमाम दोस्त अब आप क्या हाल हैं जी? सब ठीक है? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो आज हम आपको एक छोटे-छोटे लिटिल डॉग्स का एक व्लॉग दिखाएँगे जी। छोटी-सी वीडियो बनाई है हमने एक डॉग्स व्लॉग की जी। तो आएँ जी चलें जी, ये राना अहमद आ गए हैं जी। राना अहमद जी हमारे छोटे और प्यारे भाई हैं जी, छोटे छोटे दोस्त हैं जी, नन्हे दोस्त हैं हमारे। और जी राना अशरफ हमारे एक दोस्त हैं, राना अशरफ डेयरी फार्म वाले। तो हम जी उनके डेयरी फार्म पे पहुँचे हैं जी, राना अशरफ डेयरी फार्म। तो ये उनके ये देखिए जी उनके हैं जी, ये कुछ जानवर वगैरह बाहर हैं और कुछ परली तरफ बंधे हुए हैं जी। तो आएँ चलें जी, हम आपको दिखाते हैं जी लिटिल छोटे-छोटे क्यूट से डॉग। तो ये अहमद भी हमारे साथ है जी, ये राना अशरफ भी हमारे सामने आ गए हैं जी। ये हमारे दोस्त राना अशरफ, जिनका ये डेयरी फार्म है जी, हम इनके पास पहुँचे हैं जी खूबसूरत सा व्लॉग बनाने। यहाँ पे जी छोटे-छोटे लिटिल लिटिल डॉग्स, ये देखें जी लिटिल डॉग्स, ये देखें जी कैसे एन्जॉय कर रहे हैं जी, मस्तियाँ कर रहे हैं जी, खेल रहे हैं जी आपस में जी, बहुत एन्जॉय कर रहे हैं जी। अहमद हमारे साथ है जी, वो ज़्यादा एन्जॉय कर रहा है जी। तो ये देखें जी, आप ये सीन देखें जी, बड़ा प्यारा मज़ेदार सीन। ये ये देखें जी कैसे नीचे गिर गया है जी ये, नींद से उठा और उठते ही थोड़ा-सा ऐसे हुआ और नीचे गिर गया जी वापस। तो आप चेक करें जी। तो आप लोगों ने बताना है जी ये लिटिल डॉग्स, स्मॉल डॉग्स आपको कैसे लगे हैं जी? ये काफ़ी सारी जी, काफ़ी सारी तादाद में हैं जी। एन्जॉय कर रहे हैं जी, फुल एन्जॉय माहौल में जी। ये देखें जी एन्जॉय माहौल। ये देखें जी अब ये मस्तियाँ स्टार्ट कर दी जिन्होंने। तो आप लोगों ने जी लाज़मी हमें अपनी राय देनी है जी, लाज़मी कमेंट करना है जी, लाइक करना है और बताना है जी आप लोगों ने, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करना है जी। तो फिर हम इसकी मज़ीद खूबसूरत अच्छी वीडियोज़ मज़ीद आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जी। तो आप लोगों ने लाज़मी अपनी राय देनी है जी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो आप लोगों ने बताना है कि आप लोगों को हमारा ये व्लॉग कैसा लगा, राना अशरफ डेयरी फार्म पे हम आए।